ये है ड्रिल मशीन, इसे मैंने खोल लिया है। ये देखिए इसके अंदर जो है ये फील्ड कॉइल्स है, दिख रही हैं आपको, और ये कार्बन बुश है। इनके साथ जो है कॉम्यूटेटर अटैच रहता है। इनके पीछे स्प्रिंग लगा होता है, देखिए, जो प्रेशर बना के रखता है, और ये कार्बन बुश कॉम्यूटेटर के साथ जो है अटैच रहते हैं। ये है आर्मेचर, इसमें ये जो कॉपर का रिंग है ये है कॉम्यूटेटर। इनसे जो है आर्मेचर की कॉइल्स अटैच रहती है, और ये है बेरिंग। बेरिंग अगर ख़राब हो जाए तो चेंज हो जाता है। और सिंपल सा मैकेनिज़्म है, आर्मेचर के साथ जो है ये गियर अटैच हैं। ये देखिए, जिन पे ग्रीसिंग करनी होती है, अगर कभी भी ड्रिल खोलें, अगर ये यहाँ से ग्रीस कम हो चुकी हो तो आप नई ग्रीस लगा दें ताकि ये स्मूथ चले। और जब आर्मेचर घूमती है तो ये इसके साथ जो अटैच है गियर, ये भी घूमता है, और जो ड्रिल का चक है वो भी साथ में घूमता है। तो इसी तरह से ये काम करती है, सिंपल मैकेनिज़्म है, सिर्फ एक मोटर का कमाल है। ये देखिए, ये आर्मेचर भी चेंज हो जाती है अगर ख़राब हो चुकी हो, कहीं से जल जल चुकी हो, आपको देखकर पता लग जाएगा, या कॉम्यूटेटर ख़राब हो चुका हो, जल चुका हो, तो ये भी चेंज हो जाता है। बाज़ार से आप नए लेके चेंज कर सकते हो। और इसमें जो सिंपल फॉल्ट है वो है शॉर्ट सर्किट। इसमें ब्लास्ट हो गया था और एमसीबी ट्रिप हो गया था जब इसे ऑन किया था। तो आज इसे रिपेयर करेंगे, लेकिन ड्रिल को खोला ही है तो आपको इसके अंदर के पार्ट्स के बारे में भी समझा देता हूँ। ये जो जॉइंट है इसे हम काट के दोबारा करेंगे बाद में। ये देखिए, ये आर्मेचर वाला जो पोर्शन है इसे हम पहले फिट करेंगे। इसे फिट करने के लिए जो है कार्बन बुश को जो है होल्डर समेत बाहर निकालना होगा। ये देखिए इस तरह से होते हैं, इनके पीछे स्प्रिंग लगा होता है। इन्हें चेंज करना भी आसान है, अगर ये घिस चुके हो तो आप बाज़ार से इन्हें चेंज कर सकते हो नए लेकर, ये बहुत ही सस्ते मिलते हैं। ये देखिए स्प्रिंग लगा हुआ है, नज़दीक से देखिए आप। सिंपल इन्हें होल्डर में डालना होता है, और होल्डर के पीछे एक वायर रहती है जिसके आगे थिम्बल टाइप लगी होती है, और उसे डालने के बाद हम कार्बन बुश को इसके अंदर डाल देते हैं। ये देखिए, ये इस तरह का रहता है कुछ। तो ये तो ड्रिल के ठीक हैं, इन्हें हम चेंज नहीं करेंगे। यह है स्प्रिंग और यह है होल्डर, यह है वायर जिसके आगे थिम्बल लगी हुई है, और इसे अंदर डाल के उसके बाद हम कार्बन बुश को इसके अंदर डालेंगे, और सिंपली दोबारा से इसके जो स्लॉट है वहाँ पे इसे प्लेस कर देना है जैसे ये पहले थी। लेकिन पहले हम इसके अंदर जो है आर्मेचर डाल देंगे, और उसके बाद जो है कार्बन बुश को फिट करेंगे। जब भी ड्रिल खोलें तो इसके अंदर जो डस्ट वगैरह हो उसे भी साफ़ कर दें, और इसे अच्छी तरह से अब फिट कर देंगे जैसे पहले थी। खोलना बिल्कुल आसान है, इसे सिंपल एक स्क्रू ड्राइवर से इसे दोबारा से फिट कर देंगे। तो ये फिट हो चुकी है, अब इसका जॉइंट रिपेयर करेंगे जहाँ से ये शॉर्ट सर्किट हुई है। सिंपली हमें इसे खोलना है, और जहाँ तक इसकी वायर जो है ख़राब हो चुकी है, जल चुकी है, उसे काट देंगे, और उसके बाद इसे छीलकर दोबारा से जो ये वेरिएबल स्विच है इसके साथ जॉइंट दोबारा से वो उसी तरह से जोड़ देंगे जैसे ये पहले लगी हुई थी। अगर ये स्विच भी ख़राब हो चुका हो तो नया मिल जाता है बाज़ार में, इसे भी आप चेंज कर सकते हो। ये सारे पार्ट्स इजीली आपको दुकान से मिल जाएंगे जहाँ पे इनके स्पेयर पार्ट्स मिलते हैं। तो तारों को देख लीजिए कैसे जुड़ी थी, और इन्हें निकालिए और दोबारा से जॉइंट कर दीजिए।
तो इसकी वायर को हम लगभग इतना छील देंगे। पहले इसके कार्बन बुश जो है बारह से जैसे ये लगे हुए थे, इन्हें फिट करना आसान है बिल्कुल। जैसे निकाला है वैसे ही इसे होल्डर में जो है डाल के जो है फिट कर देना है। बिल्कुल इजी है, जब खोलोगे आपको पता लग जाएगा। तो ये फिट हो चुका है। अब इसका जो चक वाला पोर्शन है इसे हम स्क्रू लगा के अच्छी तरह से टाइट कर देंगे जैसा ये पहले था। तीनों स्क्रू को बारी बारी से कसेंगे अच्छी तरह से। तो अब इसका जो है जॉइंट कर देंगे। इसे जो है हम देंगे और वायर को जो है उतना ही छीलना है जितना कि ये वेरिएबल स्विच है इसके टर्मिनल में पूरी जो छीला हुआ पोर्शन है कवर हो जाए अंदर तक, बाहर बिल्कुल भी ना रहे। ये देखिए इतना। और इसे अच्छी तरह से आगे से मरोड़ कर कस देना है। स्क्रू एकदम टाइट, ज़्यादा भी नहीं करने हैं कि इसका स्विच ही टूट जाए। तो ये हो चुकी है। अब इसे चेक करेंगे। चेक करने से पहले हम इसको फिट नहीं करेंगे, ऐसे ही चेक करेंगे। तो ये अच्छी तरह से काम कर रही है, तो इसे अब हम फिट कर देंगे। ये देखिए ये इस तरह से कार्बन बुश जो है काम करते हैं। ये देखिए स्पार्क हो रहा है। ये जो है कॉम्यूटेटर के साथ घिसते हैं, इसलिए लंबे समय तक यूज़ करने के बाद जो है इन्हें चेंज करना पड़ता है। तो ये जो है टूट चुका है, इसे हम फेविक्विक से रिपेयर कर देंगे और उसके बाद जो है ड्रिल को फिट कर देंगे और फाइनल टेस्ट करेंगे। तो ये देखिए ड्रिल रिपेयर हो चुकी है। तो इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए अगर आपको कुछ समझ ना आए।